अस्सलाम वालेकुम फार्मर्स। आज की वीडियो भी एक सीरीज़ है उन वीडियोस की, उन फार्मर्स के लिए जो बीफ को बड़ा पसंद करते हैं और थोड़ा सा हमसे पूछते रहते हैं कि ब्रीडिंग कैसे हमें करनी चाहिए। ये जो पीछे स्टॉक खड़ा है ये हम कुछ दिनों में लोड कर रहे हैं दमाम कैटल फार्म के लिए। अच्छा, दमाम नवीद साहब से मेरी आज से 2 साल पहले मुलाकात हुई और वो मेरे पास आए और वो ऑफ कोर्स लोकल ब्रीड पे काम कर रहे थे, मगर वो मेरे पास आए और उन्होंने कहा यार मैं 150-200 एनिमल पे काम करके फाइनली मुझे अच्छा जेनेटिक्स चाहिए, वो चाहे यहाँ से मिले चाहे वहाँ ऑस्ट्रेलिया से हमें ला के दें, तो मुझे इन्वेस्टमेंट का इशू नहीं है, मुझे एक अच्छी प्रोजनी लानी है। और बड़ा खुल के उन्होंने मुझे फील्ड दिया। तो पिछले कई सालों से हम उनको ब्राफर्ड हो गए, शार्बरे हो गए, वो अपने फार्म पे ब्रीडिंग कर रहे हैं और बहुत अच्छी ब्रीडिंग कर रहे हैं। बेसिकली HRM TPG के साथ साथ दमाम कैटल फार्म भी ऐसा पाकिस्तान में डेवलप है कि जो बहुत कम लोग वहाँ पे गए हैं सादकाबाद में, मगर अगर आपका एक्सपीरियंस हो तो आउटस्टैंडिंग प्रोडक्ट्स उन्होंने हमसे लिए हैं। अभी ये पीछे जो आप देख रहे हैं इस दफ़ा उनकी पाकिस्तान में जब से हमने ये बीफ का काम किया है सबसे बड़ी उनकी इन्वेस्टमेंट है अभी, जिसमें अभी उन्होंने एंगस को भी ऐड किया, साथ हम रेड ब्राह्मण को भी ऐड किया, और पहले भी उनके पास शार्बरे और दूसरी थी, और एक जो उन्होंने नया एडिशन किया वो ड्राउट मास्टर का था। आई थिंक HRM के साथ साथ दमाम कैटल फार्म एक ऐसा फार्म डेवलप होने जा रहा है जिसमें इतनी मल्टी ब्रीड इतनी हाई क्वालिटी से डेवलप हो रही है। यानी हम कैटल लाए, हमारे पास से पूल में जो उनको बेस्ट लगा वो अपने फार्म के लिए लेके गए। तो एक तो उनका थैंक यू भी, और दूसरा फार्मर्स के लिए भी कि देखें बीफ अगर आपने शो केस के लिए एनिमल रेडी करने हैं तो ये भी एक लॉन्ग हॉल है। इसके लिए आपको एनिमल्स लाना, फिर ब्रीडिंग प्रोग्राम को रन करना भी एक साइंस है, बट उससे सबसे पहले आपको एक पूरा पोर्टफोलियो बनाना है क्वालिटी एनिमल्स का, जो कि मेरा ख्याल है दमाम जो कैटल फार्म है एज फार एज बीफ इज कंसर्न उनका पोर्टफोलियो काफी हद तक कंप्लीट हो चुका है। अब आगे वो कैसे इसको रन करते हैं, प्रोग्राम्स को IVF में लेके जाते हैं, जैसे उनको करना, आई थिंक उनकी बहुत स्ट्रॉन्ग बेस सेट हो गई है। तो मैं कंग्रेचुलेशन करूंगा। उनके बेटे यूसुफ भी आए थे, नवीद साहब भी आए हैं, अल्लाह उनके काम में बरकत भी डाले। पर थोड़ा सा एलेबोरेट करना कि पाकिस्तान में जो हम पहले दिन से कह रहे थे ये मैसेज के क्वालिटी जेनेटिक्स का बेस होना जरूरी है, वो आई थिंक मैसेज गया भी है। एंड गुड लक टू दमाम कैटल फार्म।